8 कोटी एभव छिद्र अच्छे लंग्स रे श्वास भितर को प्रवेश करके से लंग्स जाम हो ठीक करिबारे विशेष भाव में साहाय्य जेते ऑक्सीजन को आम भितर को प्रवेश करवा लंग्स भितर को सेते ठीक रहिबो लंग्स प्यूरिफाई लंग्स को छाणी कि भितर को ब्लड सहित मिसिबो ताकू कह ऑक्सीजनेटेड ब्लड को प्यूरिफिकेशन करे लंग्स को छाणी कि लंग्स को ठीक रखिबो एवं ता सहित आमे सुस्थ रही परिबा।